Hello everybody, welcome at WMNU-IS, the leader in the preparation for the UPSC and State Civil Services examinations, which has so far produced more than 2200 selections in a time span of just 23 years since its beginning in 1999. Now at WMNU-IS, we have commenced an extremely valuable series related with the issues and analysis. In this particular series, we discuss and analyze those topics which are considered very much important for the purpose of the UPSC and State Civil Services preliminary and main examination. Before moving ahead, let me share an important piece of information with you. At WMNU-IS, we are commencing fresh batches for the UPSC and State Civil Services preliminary and main examinations targeting 2023-24. This will be a one-year course which will be available through offline and online mode. We are providing 7 days free trial classes also. If you want to join, you may click on the link given in the descriptions. तो चलिए हम आज का टॉपिक डिस्कस करते हैं. आज मैंने जो टॉपिक डिस्कशंस के लिए सिलेक्ट किया है, that is related with the international relations which comes under the general studies paper 2 of the UPSC Civil Services main examination, and the topic the name of the topic is Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity, India Skips to Join Trade Pillar. Okay, so Bharat ne Indo-Pacific Economic Framework ke 4 mein se 3 pillars ko recently join kiya hai, aur jo fourth pillar which is the trade pillar, so India has said no to join that pillar so far. So, इसके पीछे वजह क्या है, इसकी implications क्या रहेंगी, इसकी interpretation क्या है, so हम ये सब आज के इस lecture में discuss करेंगे. Okay, so first of all, why to discuss? अभी September 8th and 9th को Indo-Pacific Economic Framework के member countries की फर्स्ट मिनिस्ट्रियल मीट हुई थी. उस मिनिस्ट्रियल मीट के अंदर ये अनाउंस किया गया है कि इंडिया इज़ नॉट गोइंग टू जॉइन द ट्रेड पिलर, ओके, विच इज़ वन अमंग द फोर पिलर्स अंडर द इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क. सो इस लेक्चर में हम जो सब टॉपिक्स क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं, सम इंट्रोडक्शन अबाउट द इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क, what is the purpose behind the formation of the Indo-Pacific Economic Framework, what are the various pillars or modules under the Indo-Pacific Economic Framework, why India didn't join the trade pillar, interpretation of India's not joining the trade pillar. So these are the various topics which we will discuss in this complete lecture today. So Indo-Pacific Economic Framework kya hai? Basically ye ek regional grouping hai which is aimed at strengthening cooperation among like-minded countries in the Indo-Pacific region. Okay? The formal declaration of the launch of a US-led initiative was made on May 23 on the sidelines of the Quad Summit in Tokyo. Tokyo ke andar May 23, 2022 mein ek Quad Summit hui thi. Quad is a group of the four countries, which is the US, India, Japan and Australia. And this Quad Summit ke andar ye Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity ki formation ki launch ka jo declaration kiya gaya tha. Okay, so these are the various countries which are the members of this Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity. Okay, सो 23rd ऑफ मे को जब इसकी फॉर्मेशन की फॉर्मल अनाउंसमेंट की गई थी, एट दैट टाइम देर वर 13 मेंबर्स ओनली, एंड फ्यू डेज आफ्टर दैट फिजी आल्सो ज्वाइंड, एंड नाउ इट इज़ ए ग्रुप ऑफ 14 मेंबर्स, एंड दिस ग्रुप रिप्रेजेंट 60% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन, 40% ऑफ वर्ल्ड GDP एंड 28% ऑफ द ग्लोबल ट्रेड. सो फ्रॉम दिस वी कैन सी दैट how much significant this group is today in the, you can say, world politics. So this is an important point to be noted here. That means this grouping is going to gain more weight in the days to come.
okay, and these are the various members in this grouping. There is US, Japan, Philippines, Brunei, New Zealand, Australia, Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand, India, Vietnam, and Fiji joined as the 14th member. So this is all about its members, you can say. And the next is what is the purpose of this Indo-Pacific Economic Framework? For what this framework is, we can say. So there are two basic purposes of its formation. One purpose is which is the apparent purpose, and the second purpose, which is the hidden purpose, or which is one implied purpose, you can say. So that is there. Okay. So as far as the apparent purpose is concerned, it is to strengthen economic partnership among participating countries with the objective of enhancing. So jo bhi iske participating countries hain, which are the 14 countries at present. तो उन कंट्रीज़ के बीच में इकोनॉमिक पार्टनरशिप को स्ट्रेंथन करना है. उसके पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है? वन इज़ द रेजिलियंस. सो एन इकॉनमी इज सेड टू बी रेजिलियंट इफ इट इज़ फ्लेक्सिबल एंड स्ट्रॉन्गर एनफ टू विदस्टैंड द फ्यूचर चेंजेस और टू विदस्टैंड द चेंजेस विच आर अकरिंग एट प्रेजेंट एंड इन द डेज टू कम. सस्टेनेबिलिटी. एन इकॉनमी इज सेड टू बी सस्टेनेबल if the rate of consumption of resources is less than or at least equal to the rate of the replenishment of the resources, and if the practices adopted there or practices which are practiced there, those are not detrimental or harmful to the environment. Inclusive. An economy is said to be inclusive, or a system is said to be inclusive, if it is based on the principle of participation and it provides equal access to opportunities to all persons there. And economic growth, it means increase in the volume of the output of the goods and services, and without economic growth the prosperity and development won't be possible. And fairness. An economy is said to be fair if it is not based on the unethical and the unlawful practices which involves the money laundering, corruption, lack of transparency, etc., etc., and competitiveness. Okay. And then which is the, you can say, the hidden purpose or the implied purpose behind the formation of Indo-Pacific Economic Framework is that is a Indo-Pacific Economic Framework is also seen as an economic initiative for countervailing China's influence in the region, because China is becoming more aggressive both in the in the context of the military power and in the context of the economic power also, seeing you can say the dependability of major economies of the world on China for the purpose of the trade and for the purpose of the this critical minerals as well. And seeing, you can say, that China is increasing its influence in various countries through its debt trap diplomacy, which it is pushing through the Belt and Road Initiative. So it is in US interest to counterweight China, because China is challenging the hegemony of the US today. So that's the point here. And these are the four pillars. One is the fair trade, second is the supply chain resilience, infrastructure and decarbonization, tax and the anti-corruption. And out of these four pillars of the Indo-Pacific Economic Framework, India has joined these three pillars. Okay, one pillar is this, which is supply chain resilience. Second is this, which is infrastructure and decarbonization. And the third is this, which is tax and anti-corruption. And India has refused to join the trade pillar, fair trade pillar, so far. Okay. So it is important to note here that out of the 14 members, India is the only country that has refused to join the fair trade pillar. And the rest of the 13 countries have joined all the four pillars under the Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity. Okay, so now the point is that why India hasn't joined the fair trade pillar. India is apprehensive about it.
इंडिया के कुछ कंसर्न हैं, इंडिया एप्रीहेंसिव है, इंडिया रिलक्टेंट है, उन कंसर्न्स के चलते हुए भारत ने पहले रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, जिसे हम RCEP बोलते हैं, उसमें से भी अपने आप को बिल्कुल लास्ट स्टेज के नज़दीक आकर के विदड्रॉ कर लिया था. सो दैट इज़ द पॉइंट. सो देर आर कंसर्न्स अबाउट द बेनिफिट टू मेंबर कंट्रीज ऑफ ज्वाइनिंग द ट्रेड पिलर. सो भारत के कुछ कंसर्न्स हैं. भारत ये पूछता है कि भाई जो भारत या भारत जैसे जो लोग हैं उनको इस ट्रेड पिलर ज्वाइन करने का बेनिफिट क्या होने वाला है. एंड ब्रॉडर कंसेंसस ऑन सर्टेन इश्यूज रिलेटेड टू द ट्रेड हैज़ नॉट येट बीन अचीव्ड. ओके, सो ट्रेड से रिलेटेड जो कुछ इश्यूज हैं जिनको लेकर के अभी तक इंडिया एंड US के बीच अभी कंसेंसस नहीं हो पाया, दो नेगोशिएशंस आर गोइंग ऑन. सम ऑफ दीज डिसीजंस मे बी हार्मफुल टू द डिवेलपिंग कंट्रीज लाइक इंडिया. सो भारत ये भी सोच रहा है कि ये ट्रेड पिलर्स के अंडर जो कुछ कंडीशंस आएंगी, जो कुछ फॉर्मेलिटीज होंगी, सो दोज मे नॉट बी इन द इंटरेस्ट ऑफ डिवेलपिंग कंट्रीज लाइक इंडिया. ओके, सो अभी हमने ये किया है कि कुछ इश्यूज को लेकर के भारत और US के बीच में अभी कंसेंसस नहीं हो पाया. तो वो कौन से इश्यूज हैं जिसको लेकर के अभी कंसेंसस नहीं हो पाया? सो वन ऑफ द इश्यूज इज एनवायरनमेंट, सेकंड इज लेबर, थर्ड इज डिजिटल ट्रेड. डिजिटल ट्रेड के अंदर हम दो सब इश्यूज लेते हैं. वन इज़ द डिजिटल फ्रेमवर्क एंड लॉस. इंडिया के पास अभी जो लीगल इंफ्रास्ट्रक्चर है डिजिटल ट्रेड को लेकर के, दैट इज़ नॉट येट यू कैन से सॉरी फुली रेडी. ओके, दैट इज़ नॉट येट फुली रेडी. सो दिस इज़ द वन पॉइंट. एंड सेकेंड इज़ द डेटा लोकलाइजेशन एंड प्राइवेसी. ये इंडिया का एक इम्पॉर्टेंट कंसर्न है, बिकॉज भारत ये चाहता है कि जो भी अमेरिकन कंपनी भारत में काम कर रही हैं, ऑपरेट कर रही हैं, उनके पास जो भी भारतीय सिटीजन्स का डाटा है, दैट शुड बी यू कैन से कैप्ट एंड स्टोर्ड इन इंडिया ओनली, एंड दैट शुड नॉट बी टेकन आउट ऑफ द कंट्री दैट इज़ इन द US. सो अगर ये भारत से बाहर जाता है, वहाँ जाके स्टोर होता है, वहाँ रखा जाता है उसको, तो उसको लेकर के दो कंसर्न बनते हैं. वन कंसर्न इज़ द प्राइवेसी ऑफ द सिटीजन्स ऑफ इंडिया, सो वो एक कंसर्न बनता है. एंड द सेकेंड कंसर्न विच इज़ देयर कि अगर कल को भारत को उस डेटा की ज़रूरत है, उस डेटा को इंडिया में लाने की ज़रूरत है, भारत को उस डेटा की एक्सेस चाहिए, सो इन दैट केस द लीगल प्रोसेस विल बी इन्वॉल्व. दैट मे बी कॉम्प्लिकेटेड, दैट मे बी क्यूम्बरसम, दैट मे बी लेंथी ऑल्सो. सो दैट दीज आर द टू इम्पॉर्टेंट इशूज रिलेटेड विद द डिजिटल ट्रेड. ओके, एंड द पब्लिक प्रोक्योरमेंट. ऑल ऑफ यू नो दैट भारत में जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है, राइट, उसमें से कुछ प्रोड्यूस है जो दैट इज़ बीइंग प्रोक्योर्ड और परचेस्ड बाय द गवर्नमेंट फ्रॉम द फार्मर्स, दैट इज़ नोन एज द पब्लिक प्रोक्योरमेंट. सो उसको लेकर के भी अभी इंडिया एंड US के बीच अभी कुछ डिफरेंसेस चल रहे हैं जिनके ऊपर अभी कंसेंसस नहीं बन पाया. सो नेक्स्ट है व्हाई इंडिया हैज़ नॉट ज्वाइंड द फेयर ट्रेड पिलर में. जो अगला पॉइंट है कि इंडिया डिडंट ज्वाइन द ट्रेड पिलर ऑफ इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क बिकॉज इंडिया इज़ अनलाइकली टू एक्सेप्ट द प्रिंसिपल ऑफ रेसिप्रोसिटी दैट द US हैज़ डिमांडेड इन ट्रेड नेगोशिएशन. सो ट्रेड नेगोशिएशंस में US की ये डिमांड है कि अगर वो भारत को अगर कुछ कंसेशंस दे रहा है तो वो रेसिप्रोसिटी के बेसिस के ऊपर भारत से भी कुछ फेवर मांगता है. वो क्या फेवर है? एंड दैट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल टू इंडिया सो फार. And the second is the US standards in terms of technology, labor and environment are also deemed to be unacceptable to India. So, America के जो कुछ standards हैं related with the technology, labor and environment, those are also yet not acceptable to India. India is apprehensive about the those. India has reservations on accepting those. Okay? And the US-India free trade agreement negotiations which started years ago could not find a way yet because US puts harsh demands on market access for agricultural produce, patent legislation and data protection rules that India can't accept. पहली बात तो ये है कि यहाँ के
हम अभी ट्रेड पिलर्स की बात कर रहे हैं कि ट्रेड पिलर की कि भारत ने फेयर ट्रेड पिलर इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क का ज्वाइन नहीं किया है, अदर थ्री पिलर्स ज्वाइन कर लिए हैं। पहले भी भारत और यूएस के बीच जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ऊपर नेगोशिएशंस चल रही हैं, जिसके ऊपर सेवरल राउंड्स ऑफ टॉक्स हैव यू कैन से हैव टुक प्लेस इन द पास्ट हैव टेकन प्लेस इन द पास्ट, उसका भी अभी तक कुछ नहीं बन पाया। क्यों? क्योंकि यूएस जो है वो भारत के ऊपर कुछ हार्श डिमांड्स रख रहा है भारत के सामने। दोज डिमांड्स आर रिलेटेड विद द मार्केट एक्सेस फॉर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस, पेटेंट लेजिस्लेशन एंड डेटा प्रोटेक्शन रूल्स, एंड दोज आर नॉट एक्सेप्टेबल टू इंडिया इन द प्रेजेंट सिनेरियो। एंड इंडियाज़ अपील टू सीक फैसिलिटेशन फॉर एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स सच एज कार्स, मशीनरी एंड एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स इज फॉलिंग ऑन द डेफ ईयर्स ऑफ द यूएस। भारत भी यूएस से ये डिमांड कर रहा है कि आप हमें राइट यू कैन से कार्स, मशीनरी जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है जो वो अमेरिका को एक्सपोर्ट करने के लिए आप हमें फैसिलिटेट करो, अलाउ करो। उसके ऊपर भी अभी यूएस की रिजर्वेशंस चल रही हैं। सो दैट इज़ वाई द यूएस इंडिया फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नेगोशिएशंस दोज आर नॉट गोइंग टू टेक द फाइनल शेप येट। ओके, सो द नेक्स्ट इज देयर दैट इंटरप्रटेशन ऑफ इंडियाज नॉट ज्वाइनिंग द इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क। अगर भारत इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क को ज्वाइन नहीं करता तो उसकी इम्प्लीकेशंस क्या हैं, उसकी इंटरप्रटेशंस क्या हैं, राइट? सो बहुत सारे जो थिंकर्स हैं उसके बारे में क्या सोचते हैं। पहला जो उसकी इंटरप्रटेशन तो ये है कि रिफ्लेक्शन ऑफ डिफरेंट इंटरेस्ट ऑफ इंडिया एंड द यूएस ऑन ट्रेड रिलेटेड इशूज, ये अपने आप में इस चीज़ को रिफ्लेक्ट करता है कि भारत और यूएस के बीच ट्रेड रिलेटेड इशूज़ को लेकर के अभी कंसेंसस ऑफ माइंड्स नहीं है। ओके, सो देयर माइंड्स आर डिफरेंट ऑन दैट, सो इट रिफ्लेक्ट्स दैट। एंड सेकेंड इज क्वेश्चन ऑन द यूएस डेमोक्रेटिक एटीट्यूड एंड अकोमोडेटिव स्टांस ऑन कंसर्न्स ऑफ डेवलपिंग कंट्रीज। यूएस अपने आप को ऐसे पोज करता है कि यूएस इज़ वेरी मच कंसर्न अबाउट द इंटरेस्ट ऑफ द डेमोक्रेटिक कंट्रीज, एंड यूएस यू कैन से प्रेफर्स टू वर्क विद द डेमोक्रेटिक एटीट्यूड विद अदर कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड। ओके, एंड as far as the developing countries is concerned, US also try to pose that it is you can say a friend of the developing countries in a way we can say. Okay, so but जब इंडिया और यूएस के बीच जब ये ट्रेड पिलर फेयर ट्रेड पिलर को लेकर के जब नेगोशिएशंस की बात ही नहीं बन रही, पहले इंडिया एंड यूएस के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नेगोशिएशंस को लेकर के भी कुछ इश्यूज चल रहे हैं, सो दैट मीन्स क्या है कि यूएस की जो डेमोक्रेटिक अप्रोच है राइट, जिसको यूएस यू कैन से काफ़ी इम्पोर्टेंस देता है, सो ये उसके ऊपर एक क्वेश्चन रेज करती है कि एक तरफ तो हम इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के लिए हम यू कैन से उसका वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स है राइट टू स्ट्रेंथन द कोऑपरेशन बिटवीन द कंट्रीज ऑफ द इंडो पैसिफिक रीजन। ओके, फॉर द पर्पज ऑफ द इंक्लूसिवनेस ऑफ द इकोनॉमीज। ओके, सो फॉर द पर्पज ऑफ मेकिंग द और डिवेल्पिंग द इंक्लूसिव इकोनॉमी। सो एक तरफ तो हम इंक्लूसिवनेस की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ क्या है कि वी आर यू कैन से राइट फोर्सिंग इंडिया टू ज्वाइन दोज इशूज दोज पॉइंट्स विच इंडिया यू कैन से थिंग्स आर नॉट इन इट्स इंटरेस्ट एंड about which India is having the apprehensions and America is not ready to address those apprehensions of India. So that means ये कहाँ का democratic attitude बन गया। So एक ये भी question raise होता है and America के जो developing countries को लेकर के जो concerns हैं उसको लेकर के भी ये question raise होता है and there is no sense in the western hype that the US has succeeded in winning over India and decoupling India from China. एक ये भी वेस्टर्न मीडिया में एक ये हाइप है, एक ये काफ़ी बात जो फ्लैश हो रही है, जस्ट सम थिंकर्स आर आल्सो ऑफ द व्यू कि अमेरिका भारत को वू करने में सक्सेसफुल हो गया है
अमेरिका भारत को यू कैन से चाइना से अपनी तरफ डाइवर्ट करने में सक्सेसफुल हो गया है। अमेरिका यू कैन से भारत को चाइना से डीकपल करने में सक्सेसफुल हो गया है। सो इस बात की भी कोई सेंस नहीं बनती इस यू कैन से चीज़ को देख करके, इंडिया का ये डिसीज़न देख के कि इंडिया इज़ नॉट गोइंग टू ज्वाइन द फेयर ट्रेड पिलर, जबकि रेस्ट ऑफ द 13 कंट्रीज़ ने फेयर ट्रेड पिलर को ज्वाइन किया है। सो द नेक्स्ट इज दैट इट मे लीड टू विजिबल फॉल्ट लाइन्स इन द इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क ओवर द इशूज सच एज मार्केट एक्सेस, टैरिफ रिडक्शन एंड ट्रेड लिबरलाइजेशन। ओके, सो इसका एक ये भी मतलब निकलता है, मीनिंग निकलता है कि आने वाले दिनों में इंडिया और यूएस के बीच अगर इस ट्रेड नेगोशिएशंस को लेकर के अगर कुछ कंसेंसस नहीं हो पाता तो इसमें जो फॉल्ट लाइंस हैं वो काफ़ी उभर सकती हैं, इमर्ज हो सकती हैं, विजिबल हो सकती हैं, जो इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क में कुछ इश्यूज को लेकर के, जैसे मार्केट एक्सेस का इशू है, टैरिफ रिडक्शन का इशू है और ट्रेड लिबरलाइजेशन का इशू है, इन इश्यूज को लेकर के। एंड इफ द यूएस रिमेंस नॉन रिस्पॉन्सिव टू इंडियाज़ डिमांड्स ऑन द ऑन इकोनॉमिक एंड ट्रेड इशूज़, दैन द इंडो यूएस नेगोशिएशंस ऑन ट्रेड आर लाइकली टू एंड अप इन द डार्क। सो ये कहते हैं कि अगर भारत की जो डिमांड्स हैं इकोनॉमिक एंड ट्रेड इश्यूज़ को लेकर के, अगर यूएस उनके प्रति कंसर्न नहीं शो करता, अनरिस्पॉन्सिव रहता है, तो आने वाले दिनों में इंडिया एंड यूएस के बीच में जो ट्रेड से रिलेटेड नेगोशिएशंस हैं, राइट, दोज मे एंड अप इन डार्क। एंड जो इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के बीच भी जो फॉल्ट लाइन्स हैं वो उभर सकती हैं, डीपन हो सकती हैं, वाइडन हो सकती हैं। सो दैट इज़ द पॉइंट हेयर। ओके, सो now the which is very much important interpretation of this decision of India, कुछ जो thinkers हैं वो ये सोचते हैं कि ये अपने आप में इस चीज़ को reflect करता है कि भारत की foreign policy independent है, भारत अपने national interests के according sides लेता है और अपने decisions लेता है। so that is why किसी भी power को, right, भारत को वू करना आसान नहीं है। भारत के जो डिसीजंस हैं वो अपने इंटरेस्ट को लेकर रहेंगे और रहे हैं। ओके, क्योंकि आज के सिनेरियो में अगर हम देखते हैं कि दो भारत का यूएस की तरफ थोड़ा टिल्ट होना एक ज़रूरी बन गया था भारत के लिए, बिकॉज इन द वेक ऑफ द जियोपॉलिटिक्स ऑफ दिस साउथ एशिया and this East Asia and this Eastern Europe and that Asian region also. So ये कुछ ज़रूरी हो गया था, क्योंकि in the wake of the Ukraine Russia conflict also, which has implications you can say on the South Asia and on India also, and in the wake of the present you can say tense relations between India and the US also, and in the wake of India's increasing differences with this Pakistan also, in the wake of the US withdrawal from Afghanistan, okay, and China's effort to extend the China-Pakistan economic corridor towards Afghanistan now, all this and then the you can say increasing intensity of the Cold War between the US and China in the wake of the Taiwan issue and China's aggressiveness in the South China Sea, okay, and China's string of pearls policy by which it is said that China is trying to encircle India from the three sides, okay. So in the wake of all these things we can say that though it is in the interest of India you can say go nearer to the US, but yes, on the other hand India is maintaining its independent foreign policy and India is you can say very much clear on that that no power can woo it. Okay, so it will take interest or take decisions according to its
own इंटरेस्ट. सो दिस इज ऑल अबाउट द इंटरप्रिटेशन. अब मैंने कुछ क्वेश्चंस डाले हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए. कुछ क्वेश्चंस एमसीक्यूज हैं जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए इम्पॉर्टेंट कंसिडर किए जाते हैं, एंड एक क्वेश्चन मेंस एग्जामिनेशन के लिए डाला है जो मोस्टली एक लेंथी आंसर होता है, जो रिटर्न होता है, जिसको हम सब्जेक्टिव बोल देते हैं, वो रहता है. सो मैंने कुछ क्वेश्चंस डाले हैं. सो आई एक्सपेक्ट के आप इन जो एमसीक्यूज हैं, जो आप इनके आंसर वहाँ कमेंट बॉक्स में लिखोगे, डालोगे, सो दैट मुझे पता चल जाए कि आप लोगों को इस लेक्चर की कितनी समझ आई है. ओके, एंड अकॉर्डिंगली मैं अपनी जो प्रेजेंटेशन है उसको मैं और एनरिच कर सकूं आने वाले दिनों में. सो दैट विल बी सपोर्ट फ्रॉम योर एंड टू मी. ओके, एंड अगर पॉसिबल हुआ तो वो जो मेंस वाला आंसर है वो भी लिख के वहाँ कमेंट में डाल देना, तो वो भी मेरे लिए एक यू कैन से इम्पॉर्टेंट रहेगा कि मैं ये देख पाऊँ कि वेयर आर यू एट प्रेजेंट. ओके, एंड व्हाट मोर यू नीड टू डू ओके फॉर क्रैकिंग दिस यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन. ओके, सो ये रहेगा. और इन क्वेश्चंस की एमसीक्यूज एंड जो मेंस वाला क्वेश्चन है इनकी डिस्कशन मैं फिर नेक्स्ट लेक्चर की वीडियो में करूँगा. ओके, सो ये हम जो एमसीक्यूज के आंसर्स बताऊँगा, जहाँ कुछ डिस्कशन की ज़रूरत होगी वो करूँगा, और जो आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जो जो आपका रिटर्न आंसर वाला क्वेश्चन है, तो उसकी उसके अंदर कंटेंट क्या होना चाहिए, उसकी प्रेजेंटेशन कैसी होनी चाहिए, वो स्ट्रक्चर भी मैं नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूँगा. ओके, सो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर यू. सो ये क्वेश्चंस मैंने डाले हैं. फर्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज इज नॉट ए मेंबर ऑफ द इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क. फिजी, ब्रुनाई, थाईलैंड, कंबोडिया, दीज आर द फोर ऑप्शंस. एंड द सेकेंड क्वेश्चन इज, रिसेंटली इंडिया हैज़ डिसाइडेड टू ज्वाइन ऑल पिलर्स ऑफ इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क. ओके, एक्सेप्ट फेयर ट्रेड. विच अदर कंट्री हैज़ फॉलोड द सेम परस्यूट. वियतनाम, सिंगापुर एंड फिलीपींस. कोड्स हैं वन ओनली, टू ओनली, टू एंड थ्री, एंड नन ऑफ दीज. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. फर्स्ट स्टेटमेंट इज, ऑल मालाबार एक्सरसाइज पार्टनर्स आर मेंबर्स ऑफ द इंडो पैसिफिक फ्रेमवर्क. ऑल्सो ऑल ऑकस पार्टनर्स आर मेंबर्स ऑफ द इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क. ऑल्सो ऑल आसियन पार्टनर्स आर मेंबर्स ऑफ द इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क. ऑल्सो विच ऑफ द अबव स्टेटमेंट्स इज आर करेक्ट. सिलेक्ट द आंसर यूजिंग द कोड्स गिवन बिलो. कोड्स हैं वन ओनली, वन एंड टू ओनली, टू एंड थ्री ओनली, नन ऑफ दीज. एंड दिस इज़ द क्वेश्चन फॉर द मेन्स एग्जामिनेशन. रिटर्न आंसर वाला क्वेश्चन है जी. क्वेश्चन है, इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क इज ए स्ट्रेटेजिक पार्टनर ऑफ लाइक माइंडेड कंट्रीज इन द इंडो पैसिफिक रीजन इन विच इंडियाज इन्वॉल्वमेंट इज नॉट येट फुल. वट आर इंडियाज कंसर्न्स रिलेटेड टू द इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क. ये 150 वर्ड्स का अपने इसका आंसर लिखना है. ओके, सो ये क्वेश्चंस थे. एंड मैं फिर आपको ये गुजारिश करता हूँ कि एमसीक्यूज के आंसर एंड अगर हो सके तो इसका भी आंसर लिख के वहाँ कमेंट में डाल देना, सो दैट मैं चेक कर सकूँ. और जब मेरी नेक्स्ट वीडियो आएगी नेक्स्ट वीक, तो उसमें मैं ये एमसीक्यूज वाले क्वेश्चंस के आंसर भी बताऊँगा. ओके, और जहाँ कुछ डिस्कशन की ज़रूरत होगी वो भी करूँगा. एंड ये जो आपका जो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से जो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर का कंटेंट एंड प्रेजेंटेशन कैसा होना चाहिए, वो स्ट्रक्चर भी मैं आपको बताऊंगा. दिस विल डेफिनेटली डू ए वैल्यू एडिशन इन यू. ओके, फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ द यूपीएससी एंड स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशंस. सो थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट. अगले हफ्ते एक नए टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे, और आज की इस लेक्चर में जो क्वेश्चंस दिए हैं उनकी डिस्कशन भी करेंगे. थैंक यू वंस अगेन.